अपने को हैगा आ मेरे मोटे आड़ी का मोटा मोटरसाइकिल क्लासिक रिबॉन ते स्टैंडर्ड दोनों के शॉर्ट बॉटल सलेंसर लगे है ते दोनों का साउंड सुनावांगे। ये पुराने पुट्ठे गियर वाले बुलट वांगू वधिया हैवी साउंड करता, टक टक जे नहीं करता। चलिया कितना हो गया ये 113 किलोमीटर चलिया हजे, परसों ही लिया है। सलेंसर लाइव व्हील दे पाए है ते ये अपना क्लासिक रिबॉन ये कितना चलिया 1200 कि 2200 2400 ये चलिया 2400 किलोमीटर। ये भी अलाए पाते ते शॉर्ट बॉटल सलेंसर आ दोनों के 1 बाय 1 आप साउंड सुनते हैं। फिर कमेंट करके माड़ा जा दस्यो कि साउंड थोनू ज़्यादा वधिया लगी। करी किसी स्टार्ट कर। ये रियर ते टायर पाया आप चौड़ा टायर MRF का। कर स्टार्ट। रेस नहीं माड़ी जी। ओके रिपोर्ट है ये तो हैगा भी स्टैंडर्ड का साउंड। तो हुण आप चैक करते हैं क्लासिक का। ये आपां कल्ला सलेंसर पाया, होर कोई ये छेड़खानी की। रीयर सलेंसर कल्ला शॉर्ट बॉटल इत्थों चेंज करता, बस अगों बैंड नाल कोई छेड़खानी नहीं हैगी। हुण देखते हैं आपां क्लासिक की साउंड। ये मारदा बड़क किवें हुण। सही है ते खड़े की आवाज़ तो थोनू सुनाती। हुण आपां देखते हैं चलदे की आवाज़ देखते हैं किद्दां दी है। ये पहला स्टैंडर्ड ते गेड़ा लग के आऊँ भाई। सही है, पहला स्टैंडर्ड ते थोनू आवाज़ सुना देने आंदे जांदे दी। फिर आपां क्लासिक ते देखांगे चलदे दी किद्दां दी साउंड आंदी है। हैवी साउंड सेट है। चल भी क्लासिक का नंबर आ गया। सेट है, थंप मारदा पूरा। बड़ी दूर ले गया। आ जा ये दोनों की साउंड सुनाती जी, थोनू क्लीयर करता। इस तो पहला यदि वीडियो पाई सी कैटलिक कन्वर्टर कट के, तो वह भी तुम देख सकते हो, पर चंगी तरह नहीं सी। फिर इनू इंस्टॉल करके कैटलिक कन्वर्टर वधिया जी वीडियो बना के पावांगे। तो ये बहुत सारी असैसरी भी लगी हुई है। KNN का फिल्टर है, इधर हैडलाइट पाई हुई है, लाइव व्हील्स बाद च पाए है। बाकी कमेंट करके दस्यो कि साउंड थोनू चंगी लगी। तो वीडियो लाइक तो शेयर कर दो।